हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल अमा म्यूज़िक। और आप सभी के लिए बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन में अनटच बेदम बुलबुल का बच्चा आपके लिए एवीआर लेके आया हूँ, जो कि आप देख सकते हैं यामा का है। और यामा मॉडल नंबर आप देखें RXV70। ठीक है जी, यामा का प्रोडक्ट है ये। कंडीशन देखें एकदम नीट एंड क्लीन, पीस पे एक स्क्रैच नहीं है कहीं भी, बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन में है, फुल्ली वर्किंग है। और आपको ऊपर से भी कंडीशन दिखाना है इसकी, गोल्डन कलर में है, जो कि जल्दी से मिलता नहीं है। आप सब भाइयों को दिखा देता हूँ, ये देखें ऊपर से, ये आप साइड से भी देखें। ठीक है जी, और इधर साइड से भी देखें आप। बैक में आपको लास्ट में लेके चलता हूँ, पहले आपको एवीआर चेक करा देता हूँ। ठीक है जी, और मैं अभी इसमें ऑक्स लगाता हूँ फ्रंट पे ही। ये आप देखें, ये इसकी कैप है आगे की, जो मैंने हटाई है। पहले हम पावर ऑन करेंगे यहाँ से, विद रिमोट मिलेगा आपको ये सिस्टम, रिमोट भी अवेलेबल है इसका। ठीक है जी, यामा का ओरिजिनल। यहाँ बॉक्स लगाते हैं। अब हम सेलेक्ट करेंगे वीडियो ऑक्स। ठीक है जी, और ये इसका सिलेक्टर है, यहाँ से ऑप्शन सेलेक्ट फ़ोनो। हाँ जी, ये और बताना है, इसमें फ़ोनो भी लग सकता है। एवीआर टर्न टेबल, आप अपना कोई भी टर्न टेबल लगा सकते हैं इसमें। ठीक है जी, ये रहा वीडियो ऑक्स जो हमने लगाया हुआ है आगे फ्रंट पे। और मैं अपना फ़ोन कनेक्ट करके आपको एनसीएस म्यूज़िक चेक कराता हूँ और सारे फंक्शन इसके दिखाता हूँ। ये लीजिए, मैंने एनसीएस म्यूज़िक प्ले कर दिया। मैं आपको वॉल्यूम बढ़ा के दिखाता हूँ। और एक बात, ये स्टीरियो बिल्कुल बहुत अच्छा एम्पलीफायर चलता है। आपको ये बता देता हूँ कि आप डायरेक्ट स्टीरियो भी यूज़ कर सकते हैं इसको। 2 चैनल पे हो जाता है, ए और बी साइड चलती हैं। ठीक है जी, ट्रेवल बेस फ्रंट पे दी हुई है जो स्टीरियो एम्पलीफायर में होती है। और बहुत ही प्यारा साउंड आता है इसका स्टीरियो पे भी। मैंने यूज़ खुद करा है, इसलिए बता रहा हूँ। ये देखो ट्रेवल, आप सुने। ट्रेवल बेस बिल्कुल बैलेंस, सब काम कर रहे हैं प्रॉपर। और ये आप देखें स्टीरियो मोड पे हम करेंगे, यहाँ से दबाएंगे स्टीरियो, ये स्टीरियो हो गया। ठीक है जी, ये हमारे स्पीकर ए में स्पीकर लगा हुआ है, बी में भी लगा हुआ नहीं है। ठीक है जी, ए बी दोनों साइड यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ये जी ए साइड, ये है बी साइड। ठीक है जी, पुश बटन दिए हुए हैं, आगे ऑप्टिकल भी दी हुई है इसमें। ठीक है जी, अब मैं इसका आके फंक्शन दिखा देता हूँ। आप ये मोड चेंज कर सकते हैं यहाँ से, ये देखें। आप देखते रहें मोड इसके, कौन कौन से मोड हैं इसमें। साउंड इफेक्ट, ठीक है जी, ये इतने मोड थे इसके अंदर। ये स्टूडियो कर दिया मैंने। बाकी चैनल भी आपको चेक कराऊंगा मैं पीछे बैक में जाके। ठीक है जी, अब ये देखें आप सोर्स, इसमें क्या क्या सोर्स दी हुई हैं। ये देखें, ये डीवीडी, ट्यूनर, सीडी, फोनो, वीडियो 2, वीडियो 1। ठीक है जी, ये सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। और आप 6 इनपुट लगा सकते हैं, ये रहा 6 इनपुट का भी ऑप्शन दिया हुआ है। ठीक है जी, आपको बैक पे जाने से पहले आपको इसके प्राइस बता देता हूँ। ये आपको मिल जाएगा 15,000 रुपये का, 15,000 में ब्रांड न्यू कंडीशन में एम्पलीफायर है। बहुत ही पावरफुल एम्पलीफायर है। और इसमें कोरियर और पैकिंग आपकी एक्स्ट्रा होंगी।
और ऑल इंडिया आप कहीं भी मंगा सकते हैं हमारे यहाँ से। अब मैं इसकी बैक साइड पे लेके चलता हूँ और आपको बाकी सारे चैनल चेक कराता हूँ। ये लीजिए, हम इसकी बैक साइड पर आ गए हैं। बिल्कुल ब्रांड न्यू मशीन है एकदम, देख सकते हैं आप कंडीशन, या आप इसके ऑप्शन देख लें। कोएक्सल, ऑप्टिकल, 3 ऑप्शन इन दिए में है, एक आउट भी दिया हुआ है इसके अंदर। ज़्यादातर आउट नहीं होती हैं ऑप्टिकल हर किसी में, या आप अपने एनालॉग के दिए में है। ठीक है जी, ये सब वूफर लगेगी आपकी आउट। ठीक है जी, यहाँ FM एंटीना, ये वीडियो के लिए। और सबसे बड़ी बात, इस सिस्टम के अंदर आप 6 स्पीकर लगेंगे। 6 in 1 है ये, 5.1 नहीं है, 6.1 है। इसमें 2 सेंटर दिए हुए हैं, रियर सेंटर और नॉर्मल सेंटर। ये मेन स्पीकर ए साइड, बी साइड यहाँ लगाएंगे आप। सराउंड स्पीकर इसमें लगेंगे, ये सराउंड ये लिखा है, आप देख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, इसमें प्री आउट दी हुई है। आप अलग से अपने हैवी एम्पलीफायर इसके साथ अटैच कर सकते हैं। पावर एम्प जो होते हैं आप यहाँ लगा सकते हैं। मैन में इसी 5 लगा सकते हैं। आउट है ये, देखो ये लिखा हुआ। ठीक है जी, प्री आउट हर किसी में नहीं थे। स्पीकर जो सिलेक्शन दी हुई है इसके अंदर, यहाँ पे ये स्विच दिया हुआ है जिस पे आप ओम सेलेक्ट कर सकते हैं। 6 ओम, 4 ओम सब सेलेक्ट हो जाता है इसमें, ये देखिए। ठीक है जी, और जो ये प्रोडक्ट है मेड इन मलेशिया है। मॉडल नंबर वगैरह आप देखें। और मैं अब आपको सारे स्पीकर्स चेक करा देता हूँ इसके, एक एक करके आप देखें। ये राइट लगाया हुआ है मैंने ये में, और अब हम ये लेफ्ट में लगाते हैं। थोड़ा वॉल्यूम बढ़ाता हूँ। अब ये बी के अंदर, ये बी, और अब ये रियर बैक साइड के, ये दूसरा रियर। ठीक है जी, ये सेंटर, रियर सेंटर, और ये फ्रंट सेंटर। ठीक है जी, आपने देखा है, अच्छा सेट है, सिस्टम अच्छा है। जिस भाई को लेना हो, हमारी शॉप जो विश्वास नगर में है, आके भी ले सकते हैं चेक करके, कोई दिक्कत नहीं है हमें। और आज के लिए इतना ही। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और मेरी यूट्यूब फैमिली को नमस्कार।